सैमसंग ने ये नया स्मार्टफ़ोन इंडिया में लॉन्च कर दिया है। नाम है गैलेक्सी ऑन 8 और कीमत है 16,990 रुपये। इस हैंडसेट की खासियत ये है कि ये सुपर एमोलेड स्क्रीन के साथ में आता है। इसमें डुअल कैमरास है और इसमें कुछ खास फीचर्स ऐड किए हुए हैं जो आपको खास करके सैमसंग के प्रीमियम स्मार्टफोन्स में मिलते हैं। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोगी और ये है सैमसंग गैलेक्सी ऑन 8। ये सुपर एमोलेड इन्फिनिटी डिस्प्ले के साथ में आता है। 16,990 रुपये इसकी कीमत है और जो स्पेसिफिकेशंस है वो बॉक्स के ऊपर आपको डिटेल्स में मिल जाएगा। इसमें 4 GB रैम है, 64 GB इंटरनल स्टोरेज स्पेस है, डुअल कैमरास के साथ में आता है, स्नैपड्रैगन 450 ऑक्टा कोर पावर्ड है और इसमें आपको मिलता है 3500 mAh की नॉन रिमूवेबल बैटरी। ये जो प्रोडक्ट है ये मेड इन इंडिया है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस बॉक्स पैक के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो इस बॉक्स को मैं खोल देता हूँ और देख सकते हैं कि अंदर है ये ब्लू कलर का सैमसंग गैलेक्सी ऑन 8। इस प्लास्टिक को मैं निकाल देता हूँ। देख सकते हैं कि जो हैंडसेट की बिल्ड क्वालिटी और फिनिशिंग काफ़ी बढ़िया है। एक प्रीमियम फील आपको मिलता है। इसे फ़िलहाल मैं साइड में रख देता हूँ। देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो ये देखिए, यहाँ पर ये है क्विक स्टार्ट गाइड। अब यहाँ पर आपको हिंदी में भी मिल जाएगा क्विक स्टार्ट गाइड। सारी इन्फॉर्मेशन का भी डिटेल्स है और वारंटी के बारे में भी आपको यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी। और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है डेटा केबल, USB टू माइक्रो USB डेटा केबल, और ये है ईयरफोन्स। तो बॉक्स के अंदर आपको ये स्टैंडर्ड क्वालिटी के ईयरफोन्स भी मिलते हैं। इस प्रकार का है ईयरबड, ये देखिए। आपको बॉक्स के अंदर सिम ट्रे इजेक्टर पिन भी मिल जाएगा। ये है सिम ट्रे इजेक्टर पिन और जो अंतिम कंटेंट है वो है ये ट्रैवल चार्जर। और ये जो ट्रैवल चार्जर है इसकी रेटिंग है 5 वोल्ट्स 1.5 एम्पियर्स। ये देखिए। तो बस ये सारी चीज़ें हैं जो आपको सैमसंग गैलेक्सी ऑन 8 के बॉक्स पैक के अंदर मिलेगी। इस हैंडसेट की जो बिल्ड और फिनिशिंग है हूबहू सैमसंग गैलेक्सी ऑन 6 की तरह ही है। वैसा ही टाइप का फिनिशिंग है और पीछे देख सकते हैं सैमसंग का लोगो है, फिंगरप्रिंट सेंसर है, लेकिन यहाँ पर आपको डुअल कैमरास मिलते हैं। साथ में LED फ्लैश भी है, कर्वी बॉडी है, मतलब कि पीछे से फ्लैट है लेकिन साइड में थोड़ा सा कर्व हो जाता है। देखिए इस प्रकार से, ये देखिए। इस्तेमाल करने में ये जो हैंडसेट है काफ़ी कंफर्टेबल है, आपके हाथों में अच्छी तरीके से फिट हो जाता है। ये देखिए किस तरीके से कर्व दिया हुआ है, ये देखिए साइड में, और सेम आपको दूसरे साइड पर भी मिल जाता है। जो कैमरा का मॉड्यूल है वो काफ़ी हद तक अंदर है, ये देखिए। तो ओवरऑल इस हैंडसेट का जो लुक है काफ़ी बढ़िया है, प्रीमियम किस्म का दिखता है मेटालिक फिनिशिंग के साथ में, ये देखिए। और ये जो हैंडसेट है ये काफ़ी स्लिम भी है, ये देखिए साइड से आपको पता चल जाएगा। चलिए बटन्स के बारे में बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर राइट हैंड साइड पर आपको पावर बटन मिलता है और जो स्पीकर वेंट है वो राइट हैंड साइड पर है। जी हाँ, राइट हैंड साइड पर, ऊपर की तरफ कुछ नहीं है। लेफ्ट हैंड साइड पर आपको ये देखिए वॉल्यूम रॉकर्स मिलेंगे और नीचे आपको स्लॉट मिलता है। 2 स्लॉट्स है, एक छोटा स्लॉट है और दूसरा बड़ा वाला स्लॉट है। ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। नीचे की तरफ आपको माइक्रो USB पोर्ट मिलता है और साथ में माइक्रोफोन है और ऑडियो जैक भी है। सिंगल कैमरा है आगे की तरफ, डुअल कैमरास है पीछे की तरफ। ये लीजिए, मैंने सिम ट्रे को इजेक्ट कर लिया है। जो पहले वाला सिम ट्रे था, देख सकते हैं यहाँ पर आप एक नैनो सिम डाल सकते हैं, और जो दूसरा ट्रे है बड़े वाला ट्रे उसे मैं निकाल देता हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपको एक नैनो सिम का ऑप्शन मिलता है और साथ में माइक्रो SD कार्ड का ऑप्शन भी मिलता है। मतलब कि इस हैंडसेट पर आप 2 नैनो सिम और एक माइक्रो SD कार्ड का एक साथ उपयोग कर पाएंगे। पीछे की तरफ मैन्युफैक्चर्ड इन इंडिया लिखा हुआ है, मतलब कि जो प्रोडक्ट है ये मेड इन इंडिया है। स्क्रीन की अगर बात करें तो ये 6 इंचेस का स्क्रीन है, सुपर एमोलेड स्क्रीन है और ये HD+ रेजोल्यूशन के साथ में आता है। इस पर 2.5D कर्व्ड ग्लास भी है और ये 18:9 एस्पेक्ट रेशियो का स्क्रीन है। स्क्रीन की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। ये हैंडसेट स्नैपड्रैगन 450 ऑक्टा कोर पावर्ड है। ये जो SD450 चिपसेट है ये जाना माना चिपसेट है, पावरफुल है और काफ़ी बढ़िया बैटरी लाइफ भी देता है। ये हैंडसेट एंड्रॉयड ओरियो रन कर रहा है। इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर है पीछे की तरफ और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है काफ़ी फास्ट और एक्यूरेट है। ये देखिए, टैप करते ही कुछ समय के बाद जो स्क्रीन है ऑन हो जाता है। बहुत ही ज़्यादा फास्ट नहीं है लेकिन बहुत ही ज़्यादा स्लो भी नहीं है, डिसेंटली फास्ट है। फेस अनलॉक भी है जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। जितना फास्ट फिंगरप्रिंट सेंसर है तकरीबन उतना ही फास्ट फेस अनलॉक है।
कुछ फीचर्स जैसे कि लाइव फोकस आपको सैमसंग के प्रीमियम स्मार्टफोन्स में मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर उन्होंने दिया हुआ है। और इसके अलावा आपको बिक्सबी का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये देखिए बिक्सबी। अब ये जो बिक्सबी फीचर है ये भी आपको ज़्यादा करके जो प्रीमियम स्मार्टफोन्स होते हैं सैमसंग के उसमें मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिया हुआ है इस स्मार्टफोन में। सैमसंग पे मिनी का भी ऑप्शन है जिससे आप वॉलेट पेमेंट्स या फिर यूपीआई पेमेंट्स कर पाएंगे। 16 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल के डुअल कैमरास है पीछे की तरफ, और ये जो शॉट है मैंने रियर कैमरे से खींचा हुआ है लाइव फोकस का उपयोग करके। ये शॉट मैंने रूम लाइट में खींचा हुआ है, देख सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया तरीके से कंपोज हुआ है। यहाँ पर मैंने लाइट्स ऑफ की है और जो स्टूडियो लाइट है उसका उपयोग किया है। यहाँ पर भी मैंने स्टूडियो लाइट का उपयोग किया है, देख सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया शॉट खींच लेता है। सेल्फी भी काफ़ी अच्छी खींच लेता है। 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा है आगे की तरफ, और लो लाइट शॉट्स भी काफ़ी अच्छी तरीके से खींच लेता है। तो इस हैंडसेट का कैमरा काफ़ी इंप्रेसिव है। ये हैंडसेट वोल्टी सपोर्ट करता है लेकिन डुअल वोल्टी सपोर्ट नहीं करता है, और इसमें 3 सेंसर्स हैं, एक्सेलेरोमीटर, प्रॉक्सिमिटी और लाइट। मैग्नेटिक और जायरो सेंसर इस हैंडसेट पर मिसिंग है। इसमें 3500 mAh की नॉन रिमूवेबल बैटरी है, और फुल चार्ज पर आपको तकरीबन 1 से 1.5 दिन का बैटरी लाइफ आसानी से मिल जाएगा। तो ये है सैमसंग गैलेक्सी ऑन 8। तो ये हैंडसेट आपको कैसा लगा इसके बारे में मुझे ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और जो बेल आइकन है उसे भी एनेबल कर दीजिए, और देखते रहिए।